टिहरी बांध किस नदी पर बना है? भागीरथी नदी। हीराकुंड बांध किस नदी पर बना है? महानदी। भाखड़ा नागल बांध किस नदी पर बना है? सतलुज नदी। सरदार सरोवर बांध किस नदी पर बना है? नर्मदा नदी। इंदिरा सागर बांध किस नदी पर बना है? नर्मदा नदी। नागार्जुन सागर बांध किस नदी पर बना है? कृष्णा नदी। कृष्णा राजा सागर बांध किस नदी पर बना है? कावेरी नदी। फरक्का बांध किस नदी पर बना है? गंगा नदी। राणझा बांध किस नदी पर बना है? राणझा नदी। रिहंद बांध किस नदी पर बना है? रिहंद नदी। मैथन बांध किस नदी पर बना है? बराकर नदी।